अच्छा, सुनील को कौन कौन जेंट्स के रूप में देखना चाहता है और लेडीज के रूप में? अब इनसे मिलिए, ये है वेरी फाइन एक्ट्रेस, वेरी फाइन एक्ट्रेस शिमोना चक्रवर्ती। एक्चुअली इनके बारे में खास कुछ था नहीं बोलने को, तो मैंने फाइन एक्ट्रेस बोल दिया। जोक समाट, ये टीवी की काफी जानी मानी हस्तियों के साथ काम कर रही हैं आजकल।